क्या तुमने सोचा कुछ लोग सोते वक्त खर्राटे क्यों लेते हैं? नहीं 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 मम्मी, आपकी बात नहीं कर रहा। तो देखो, नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो हवा हमारी नाक और मुंह से होकर गले तक जाती है और विंड पाइप से होकर छाती तक जाती है। अब होता क्या है कि जब हम जगे हुए होते हैं ना, तो हमारे शरीर का हर एक मसल अच्छे से काम कर रहा होता है, कोई भी रिलैक्स कंडीशन में नहीं होता। और जब हम सोते हैं तो हमारे मसल रिलैक्स हो जाते हैं, मतलब गले के मसल भी रिलैक्स होंगे। इसकी वजह से वह जगह सिकुड़ जाती है। अब होगा ये, जब कि अगर हवा अंदर आएगी तो उस जगह पर प्रेशर बनाएगी और प्रेशर की वजह से ये रिलैक्स मसल धड़ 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 वाइब्रेट करने लगेगी और बस जनरेटर चालू।